हाय गाइस, मैं हूं महमूद अहमद मंसूरी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पायोनियर इंग्लिश क्लासेस। डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे क्लास 10th जनरल इंग्लिश के लेसन 5 की एक मज़ेदार कहानी, मज़ेदार स्टोरी, जिसको हम हिंदी में ख़ास तौर से समरी के रूप में पढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में जो बेल आइकन का निशान है, बेल आइकन है, उसे प्लीज़ दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। लेट्स स्टार्ट। डियर स्टूडेंट्स, हम स्टोरी को हिंदी में समझें उससे पहले एक बिल्कुल शॉर्ट, केवल एक स्लाइड में यहाँ पर इंग्लिश में भी दी गई है। जो स्टूडेंट्स इसको इंग्लिश में पढ़ना चाहें, बिल्कुल शॉर्ट में यहाँ पर पूरी स्टोरी को इंग्लिश में लिख दिया गया है और हिंदी स्टोरी क्या है अब हम इसको डिटेल में देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। ये कहानी खास तौर से बताती है कि कभी कभी आदमी छोटी छोटी चीज़ों से परेशान हो जाता है, भावुक हो जाता है और वो उस चीज़ को दिल से लगा लेता है और वो उसके लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन जाती है, वो उसकी मृत्यु का कारण भी बन जाती है। ऐसी एक घटना एक ओपेरा हाउस में सेर्वियाकॉफ नाम के एक व्यक्ति के साथ घटित होती है कि वो एक जनरल के ऊपर छींक देता है और बार बार उससे माफ़ी मांगता है, लेकिन वो जनरल उस पर चिढ़ जाता है और अंत में उस व्यक्ति यानी सेर्वियाकॉफ की मृत्यु हो जाती है। देखिए कहानी क्या है। एक दिन बड़ी सुहानी शाम की बात है। इवान सेर्वियाकॉफ या सेर्वियाकॉफ दोनों पढ़ सकते हैं। एक व्यक्ति है जो एक ओपेरा हाउस यानी नाट्यशाला में, ओपेरा एक संगीतमय नाटक को कहते हैं और ओपेरा हाउस जिसमें ये संगीतमय नाटक का मंचन किया जाता है, उसमें बैठकर एक प्रसिद्ध ओपेरा देख रहा था और वो बड़ा खुश और तनावमुक्त था। बड़ी प्रसन्नता और खुशी उसके चेहरे पर झलक रही थी, लेकिन अचानक उसके चेहरे पर सिकुड़न आई, उसकी आंखें घूमने लगी। उसने अपनी सांस रोकी और अपना चश्मा उतारा, थोड़ा आगे की ओर झुका और तभी छींक आ गई। अब छींकने की तो कोई मनाही नहीं भाई, कोई भी छींक सकता है। किसान छींकते हैं, पुलिस वाले छींकते हैं, टीचर छींकते हैं, राजनीतिक छींकते हैं, यानी हर कोई छींकता है। एक स्वाभाविक प्रक्रिया है और इसको जनरली रोका भी नहीं जाता है। जब छींकने के बाद उसने अपना रुमाल निकाला और अपनी नाक पोंछी और चारों तरफ अपनी नज़र दौड़ाई तो क्या देखता है कि सामने एक गंजा सा व्यक्ति अब रुमाल से अपने सर पर कुछ पोंछ रहा है। वास्तव में ये जो इवान सेर्वियाकॉफ ने जो छींका था उसका सारा मटेरियल, सारी गंदगी उसकी टकली पर चली गई थी और वो रुमाल से उसको साफ कर रहा था। सेर्वियाकॉफ ने उसको पहचान लिया। वह वास्तव में हाईवे डिपार्टमेंट का जनरल ब्रिजलाफ था, या ब्रिजलाफ था। इवान सेर्वियाकॉफ ने सोचा कि मैंने उसके ऊपर छींक दिया है, ये मेरा प्रधान तो नहीं है, लेकिन जरूरी है कि इससे माफ़ी मांगी जाए। तो वो आगे की तरफ झुकता है और धीरे से कहता है, श्रीमान मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने ये जानबूझकर नहीं किया है। तो वो जनरल समझदार था, उसने कहा अरे भाई कोई बात नहीं, कृपया आप बैठ जाइए और जो कुछ कहा जा रहा है, जो बोला जा रहा है उसको मुझे सुनने दीजिए। आप भी ओपेरा का आनंद लीजिए और मुझे भी लेने दीजिए। सेर्वियाकॉफ जो है बुरी तरह परेशान हो गया। वह मूर्खतापूर्ण तरीके से मुस्कुराया और वापस नाटक देखने लगा, लेकिन अब उसको इस प्रकार का आनंद उसमें नहीं आ रहा था। इसी दौरान मध्यांतर हो जाता है, इंटरवल हो जाता है और वो इंटरवल में जनरल ब्रिजलाफ के पास जाता है और धीरे से उसके कान में कहता है, श्रीमान मैंने आपके ऊपर छींक दिया था, मुझे माफ़ कर दीजिए, आप जानते हैं कि ये सब मैंने जानबूझकर नहीं किया। जनरल जो है बोलता, अरे अब बहुत हो गया, इस बारे में पहले मैं बोल चुका हूँ, मैं तो उसको भूल भी गया हूँ, बार बार तुम वही रट लगाए हुए हो। और वो क्रोध से अपने होंठों को चबाने लगता है। सेर्वियाकॉफ सोचने लगता है कि अभी इन्होंने मुझे माफ़ नहीं किया है। जिनकी आंखों में इस तरह का जो क्रोध और द्वेष दिखाई दे रहा था, इससे साफ नजर आता है
कि इन्होंने मुझे माफ़ नहीं किया, पर मेरा गलत तात्पर्य तो था नहीं, छींकना एक सामान्य प्राकृतिक घटना है। लेकिन हो सकता है वो ये सोच रहे हो कि मैंने उनके ऊपर थूक दिया है। अब वो घर जाता है इसी परेशानी के साथ और अपनी पत्नी को भी बताता है। पहले तो उसकी पत्नी बड़ी चौंक जाती है, डर जाती है, पर उसको पता चलता है कि वो उसका प्रधान अधिकारी नहीं है, वो वास्तव में हाईवे डिपार्टमेंट का अधिकारी है, उसके पति का अधिकारी नहीं है। फिर भी बोलती है, उसको सलाह देती है कि तुमको उसके पास वापस जाना चाहिए और उससे क्षमा मांगनी चाहिए, नहीं तो वो ये समझेंगे कि इनको एक सभ्य समाज में किस तरह से व्यवहार करना चाहिए पता नहीं है। सर्वाइका बोलता, हाँ यही तो बात है, मैंने उनसे माफ़ी मांगी है, लेकिन उनका व्यवहार बड़ा अजीब था, मुझे उपयुक्त नहीं लगा और उस समय पर्याप्त समय भी नहीं था ओपेरा के दौरान कि मैं उनसे और माफ़ी मांगता। अगले दिन सर्वाइका जो है शेविंग बनाता है, बढ़िया नई यूनिफॉर्म पहनता है और इस पर स्पष्टीकरण देने के लिए जनरल ब्रिजलाव के कार्यालय पहुंच जाता है। जनरल जो है ब्रिजलाव अपने स्वागत रिसेप्शन रूम में, स्वागत कक्ष में लोगों की भीड़ लगी हुई थी। वो एक बीचों बीच एक बड़े हाल में एक टेबल पर, बड़ी सी टेबल पर बैठे हुए थे। लोग उनसे मिलना जुलना प्रारंभ करते हैं, बहुत सारी क्यूरीज वो उनसे लेते हैं, उनकी दलीलें सुनते हैं। इसी दौरान सर्वाइकॉव की ओर वो देखता है और सर्वाइकॉव बोलता है, श्रीमान मुझे कल छींक आ गई थी, शायद आपको याद होगा, मेरा थूक आपके ऊपर छिटक गया था, मुझे माफ़ कर दीजिए। जनरल बोलता है, अरे तुम फिर वही बात कर रहे हो, क्या बेवकूफ़ी की बातें हो, मेरे पीछे पड़े हुए हो। सर्वाइकॉव को लगता है कि अभी इन्होंने मुझे माफ़ नहीं किया है, ये मुझसे बहुत नाराज़ हैं और मुझे वास्तव में इनसे और निजी तौर पर मिल करके ये बात मेरी स्पष्ट करनी चाहिए। वो रुक जाता है। फिर जब जनरल सारे लोगों से मिल लेता है और जो है वो कक्ष को छोड़ के जाने लगता है, तभी जो है वापस सर्वियाकॉव जो है उसके पास जाता है और बोलता है, श्रीमान मैं आपको सिर्फ इसलिए परेशान कर रहा हूँ कि मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मैं पश्चाताप की भावना से भरा हुआ हूँ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैंने जानबूझकर आपके ऊपर नहीं छींका, आप विश्वास तो कीजिए। जनरल का चेहरा एकदम भयानक हो जाता है, वो हताशा में अपना हाथ उठाता है और बोलता है, तुम मेरा मजाक बना रहे हो, और वो काफ़ी क्रोधित होता है और दरवाज़ा बंद करते हुए दरवाजे के पीछे विलुप्त हो जाता है। अब सर्वियाकॉव ये सोचने लगता है कि मैं मजाक कहाँ कर रहा हूँ। वो बड़ा परेशान हो जाता है और उसे लगता है कि मुझे इसने माफ़ नहीं किया, मुझसे भी नाराज़ हैं, मैं एक काम करता हूँ, इन्हें पत्र लिखूंगा और मैं सब कुछ उसमें स्पष्ट बता दूँगा। ये सोचते हुए घर जाता है, काफ़ी सोचता है, लेकिन वो जनरल को पत्र नहीं लिख पाता है। उसने बहुत सोचने के बाद ये मन में सोचा कि मैं अगले दिन जनरल के पास जाऊंगा और फिर से उनसे माफ़ी मांगूंगा। अब इस बार मैं हर बात को बिल्कुल स्पष्ट तरीके से साफ साफ बता दूंगा। अगले दिन जब पहुंचता है फिर बोलता है, श्रीमान मैं कल आया था और आपको परेशान किया। जनरल ने जैसे ही ये सुना, वो जो है, फिर से तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, तुम मेरे पीछे पड़े हो, तुम मुझे चिढ़ाना चाहते हो, तुम मेरी मजाक बनाना चाहते हो। बोलता है, नहीं श्रीमान मैं आपसे क्षमा याचना करना चाहता हूँ, मैं तो मजाक का तुम्हारे से सपने में भी नहीं सोच सकता हूँ, मैं एक छोटा सा अधिकारी, मैं आपसे कैसे इस तरह की भावना सकता हूँ। मजाक तो वास्तव में किसी का निरादर करने के लिए होता है, मेरा अभाव ये बिल्कुल नहीं था, मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। जनरल का चेहरा जो है एकदम क्रोध से कांपने लगता है, चेहरा एकदम तमतमा जाता है और वो चिल्ला कर चीख कर सर्वियाकॉव से बोलता है कि बाहर निकल जाओ मेरे कक्ष से। सर्वियाकॉव फिर धीमे से बोलने की कोशिश करता है, लेकिन उसको क्रोधित और देखता है तो भयभीत होकर बाहर आ जाता है। अब लड़खड़ाते कदमों से वो बाहर आता है, लड़खड़ाता हुआ दरवाजे से बाहर निकलता है, सड़क पर पहुंचता है और उसे अब कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था मेंटली और उसको कुछ सुनाई भी नहीं दे रहा। फुटपाथ के सहारे रेंगते हुए अर्थात बहुत धीरे धीरे घर पहुंचता है, एक मशीन की भांति यंत्रवत चलते हुए घर पहुंचता है और बिना यूनिफॉर्म उतारे वो अपने सोफे पर गिर जाता है और मर जाता है। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें छोटी छोटी बातों को दिल पे नहीं लेना चाहिए, वरना ये हमारी मृत्यु का कारण भी बन जाती है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।